अर्णब गोस्वामी वर्सेस अन्वय नायक केस। अर्णब गोस्वामी को अरेस्ट किया गया, तलोजा जेल भेजा गया, सुप्रीम कोर्ट से बेल मिली। होम मिनिस्टर द्वारा एक गैदरिंग में चार्जशीट फाइल करने की बात अनाउंस की गई। अर्णब गोस्वामी ने एक थर्सडे को एक पिटीशन डाला मुंबई हाई कोर्ट में अन्वय केस के रिगार्डिंग, और अब कल मुंबई पुलिस द्वारा 1914 पेज की चार्जशीट फाइल की गई है अगेंस्ट अर्णब गोस्वामी, फिरोज शाह एंड नितिन सारदा। क्या है पूरी खबर, मैं आप लोगों को बता दूं। मुंबई पुलिस द्वारा रिपब्लिक टीवीज एडिटर इन चीफ अर्णब गोस्वामी एंड टू अदर बिजनेसमैन डिलेड पेमेंट टू और फेल टू पे इंटीरियर डिजाइनर अन्वय नायक्स फर्म, दस क्रम्बलिंग हिज फाइनेंशियल पोजिशन विच लेड हिम टू कमिट सुसाइड। अलीबाग पुलिस सेड इन द चार्जशीट फाइल्ड ऑन फ्राइडे इन द अबेटमेंट टू सुसाइड केस रजिस्टर्ड अगेंस्ट गोस्वामी एंड टू अदर्स। ये कल की जो चार्जशीट फाइल की गई है, ये मैं उसकी डिटेल आप लोगों को बता रहा हूँ। द चार्जशीट वॉज फाइल्ड अ डे आफ्टर गोस्वामी मूव्ड द बॉम्बे हाई कोर्ट सीकिंग अ स्टे ऑन द प्रोब एंड फाइलिंग ऑफ चार्जशीट। पुलिस केस वॉज बेस्ड ऑन अ सुसाइड नोट विच स्टेटेड दैट नायक, अ 53-year-old इंटीरियर डिजाइनर एंड हिज मदर हैड डिसाइडेड टू एंड देयर लाइव्स। पेमेंट्स टोटलिंग ₹5.4 crore ड्यू टू them were not being cleared by owners of three companies, ARG, iCast and Sky Media. ये कहना है कल के चार्जशीट में। अब मैं आप लोगों के साथ जो डिस्कस करूंगा वो है जो कि अर्णब गोस्वामी द्वारा थर्सडे को कोर्ट में फाइल की गई डिटेल। अर्णब गोस्वामी मूव्स टू बॉम्बे हाई कोर्ट सीकिंग स्टे ऑफ इन्वेस्टिगेशन इन अन्वय नायक अबेटमेंट टू सुसाइड केस एंड ट्रांसफर टू सीबीआई। थर्सडे को ही अर्णब गोस्वामी द्वारा एक स्टेप लिया जा चुका है इस केस में। अनिल देशमुख जो कि होम मिनिस्टर हैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट के, उन्होंने स्पीच दिया था, उसको देखते हुए और उसके चलते मुझे लग रहा है कि ये अर्णब गोस्वामी एंड टीम द्वारा एक बिफोर हैंड एक स्टेप उठाया गया, अब जिसकी वजह से कल चार्जशीट भी फाइल हो गई। जिसकी वजह से नहीं, इनफैक्ट वो प्री प्लान था, लेकिन कल ये चार्जशीट फाइल हो गई है। तो लेकिन अर्णब गोस्वामी द्वारा बॉम्बे हाई कोर्ट में क्या बात रखी गई वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। रिपब्लिक टीवी चीफ अर्णब गोस्वामी हैज फाइल्ड एन अर्जेंट इंटरिम एप्लीकेशन बिफोर द बॉम्बे हाई कोर्ट seeking a stay on filing of charge sheet and full other proceedings in the Anvay Nayak 2018 abetment to suicide case, while maintaining that his arrest on morning of November was with a malafide intention and in a completely illegal manner. Goswami has urged the court to transfer the investigation to the CBI or any other independent agencies in case the relief is stay is not granted. The matter is listed before the court for on December 10th, 2020. He has submitted that the malafide intent of the Maharashtra government reflects from a recent press conference held by Maharashtra Home Minister Anil Deshmukh on 29th November 2020, wherein it was publicly declared that a strong charge sheet would be filed against Arnab Goswami soon. Goswami has stated that the above remarks were made despite the explicit, unequivocal and absolute prima facie decision of the Supreme Court in the order granting him bail that the FIR registered against him is frivolous and illegal. It is pertinent to mention that this shocking premeditated political declaration by Anil Deshmukh came at a news conference 12 hours after the Honorable Supreme Court delivered the said judgment dated 27th November 2020. The said statement and the corresponding investigation at the behest of the Home Department State of Maharashtra not only establishes
the malicious and malified intent guiding the overall investigation in the present case, but also exposes the complete subversion of the Supreme Court order dated 27th November 2020. The plea states, it is also pertinent to mention that the Home Minister of Maharashtra was not only prejudging the publicly guiding the investigation in the case, but also putting a timeline of progression to the case. It is thus clear that the entire investigation in the case is being perpetrated by a political machinery and is tainted and prescribed by the executive powers at play of the respondents. मैंने आपको दोनों versions बता दी हैं, दोनों बातें बता दी हैं जो कल file की गई है और जो अर्नब गोस्वामी द्वारा बॉम्बे हाई कोर्ट में फाइल की गई है। तो आप खुद जज करिए, आप खुद देखिए क्या है सही और क्या है गलत। तो फिलहाल ये खबर अर्नब गोस्वामी केस में, फिलहाल इतना ही। कुछ और खबरों के साथ कुछ ही देर में जुड़ूंगा। धन्यवाद।